ये है ऑरफिश, दुनिया की सबसे लंबी हड्डी वाली मछली है। इसकी हड्डी 33 फीट लंबी होती है और यह ज्यादातर समुद्र में 1000 फीट नीचे रहती है, जहां सूर्य की किरणें भी नहीं पहुंच पाती हैं। इसीलिए इसे डीप फिश भी कहा जाता है और हमेशा सीधे खड़ी होकर तैरती है। यह समुद्र में छोटे छोटे जीवों को खाती है। इस मछली को जापान में अशुभ माना जाता है। जब भी कोई ऑरफिश जापान में समुद्र किनारे आ जाती है तो बहुत बड़ा खतरा होने का संकेत देती है, जैसे भूकंप, बाढ़ आदि हो सकते हैं। ऑरफिश इतनी दुर्लभ है कि वैज्ञानिकों ने ज्यादातर इसे मरा हुआ ही देखा है। सदियों से